बहुत ज़्यादा जो है इसे लगाने पे स्टार्ट हो रही है। आप दिखाएंगे आपको क्या कमी इस गाड़ी में। होंडा गाड़ी में सबसे ज़्यादा आवाज़ आने पर इंजन इसका ख़राब हो जाता है। होंडा का ये टापा हटा लिया हम लोगों ने। ये इसका पहला वाल हो गया, ये दूसरा हो गया। आवाज़ ये ज़्यादा तो टाइमिंग चेंज करती है इसमें, ये घट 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 लेकर रहो। ये दोनों बाल इसके, ये जो है धुआं के लिए है, ये पेट्रोल के लिए है, दोनों ख़राब हो गए हैं। इसीलिए गाड़ी बहुत ज़्यादा जो है, बहुत ज़्यादा किक खाकर तब गाड़ी स्टार्ट हो रही थी। ये इसका पिस्टन है। उड़ा पे ये बड़ा रूडर निकाला है, रूडर बिल्कुल ख़राब। ये इसका पिस्टन ड्रेमेव वाला, ये जो है पिस्टन बिल्कुल देखो कितना कार्बन आ गया है, क्रैंक भी आवाज़ कर रही है।